एक प्रिय बिल्ली अपने बच्चे के साथ लोगों में रुचि दिखा रही है। बिल्ली की मां ने अपनी आंखों में जिज्ञासा और प्यार के साथ जमीन पर चलने वाले लोगों को देखा। बच्चों को खेलते देख बिल्ली और उसका बच्चा एक साथ खिड़की पर बैठकर उस खुशी में शामिल हो रहे हैं। बिल्ली अपने बच्चे को खेलने के लिए प्रोत्साहित कर रही है और दोनों को बच्चों की खुशी से आनंद आ रहा है। बिल्ली और उसका बच्चा दोनों एक दूसरे के साथ क्षणों का आनंद ले रहे हैं, जैसे कि बाहर की दुनिया में खेलते जानवरों को देख रहे हैं।